असलकुम रहीम बयान किया जाता है कि रूम के एक जंगजू बहादुर ने हजरत उमर हज़रतमर के जमाने में मुसलमानों की एक जुमात को कैद कर लिया और शाहरूम से बयान किया कि मुसलमानों में एक शख्स नहायत कवि और महीब किस्म का इंसान है जिसको देख कर भी खौफ मालूम होता है ये सुनकर रूम ने उस शख़्स को देखने के लिए तलब किया उस ज़माने में के दस्तूर के मुताबिक शाहरूम के सामने एक जंजीर लगी हुई थी जिसकी वजह से बाहर से आने वाले को बादशाह के सामने झुक कर आना पड़ता था जब उस मर्द मोहमिन ने जंजीर देखी और मालूम हुआ कि उसके नीचे से नीचे से झुक कर आगे जाना होगा तो उसने बादशाह के सामने जाने से इनकार कर दिया तब शाहरूम ने उस जंजीर को उठाने का हुक्म दिया कि वो उस शख्स के पास आ सके जिसको देखना और उससे बात करना मंजूर था चुनाचे वो शख़्स बादशाह के पास आ गया तो उस बादशाह ने उस शख़्स से कहा कि तुम हमारे दीन में दाखिल हो जाओ कि मैं अपनी अंगूठी तुम को पहना कर रूम की सल्तनत अता कर दूँ ये सुनकर उस मर्द मोमिन ने दरियाफ़त किया कि दुनिया का आखिर कितना हिस्सा तेरे कब्ज़े में है बादशाह कहने लगा कि दुनिया का तकरीबन तिहाई या चौथाई हिस्सा मेरे कब्ज़े में है उस मर्द मोमिन ने जवाब दिया कि अगर पूरी दुनिया तेरे कब्जे में ज़रूरत जोहरात से पुर होती तो एक दिन की आज़ान के एवज़ मुझे दे देता तो मैं उसको भी कबूल न करता शाहरुम ने यह सुनकर दरियाफ्त किया कि अज़ान क्या चीज़ है मरदमोमिन ने जवाब दिया कि सुन अशहद्लाश महमद्ल् अजान ही का एक कलमा है ये सुनकर शाहरूम समझ गया कि इसके दिल में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत समा चुकी है अब इस तरह काम नहीं चलेगा यह सोचकर उसने हुक्म दिया कि अच्छा एक देग में पानी खुला कर उस शख़्स को उसमें डाल दिया जाए ताकि खोलते पानी में पड़कर उसका काम तमाम हो जाए या खौफ खा कर अपने दीन से फिर जाए चुनाचे हुक्म शाही की तामील की गई जब उस मर्द मोमिन को देग में डाला गया तो वह बिसमिल्ला पढ़ कर दाखिल हुआ और हुक्म हुक्महि की बरकत से दूसरी जानेब बाहर आ गया ये देख कर लोगों को और भी ताजुब हुआ उसके बाद बादशाह ने हुक्म दिया कि एक अंधेरी कोठरी में इसको बंद कर दिया जाए और चालीस दिन तक सिवाए खंजीर और शराब की कुछ और कोई और चीज़ इस कोठरी में न डाली जाए चुनाचे उसकी तामील की गई और जब चालीस रोज़ बाद कोठरी खोली गई तो लोगों ने देखा कि जो कुछ उसमें डाला गया था उसमें से मरद मोमिन ने कुछ भी नहीं खाया दरियाफ्त किया गया कि आखिर तूने इसमें से क्यों नहीं खाया हालांकि शरीय मुहम्मदी में ऐसी ज़रूरत के वक्त इस्तेमाल जायज़ है मरद मोमिन ने जवाब दिया कि अगर इसमें से मैं कुछ खा लेता तो तुमको खुशी होती मेरा मकसद तो तुमको गुस्सा दिलाना है फिर बादशाह उससे कहने लगा अच्छा अगर तुम मुझे सजदा कर ले तो मैं तुझे और तेरे साथियों को छोड़ दूँगा ये सुनकर मर्द मोमिन ने जवाब दिया कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में खुदा के सिवाए किसी को सजदा करना दुरुस्त नहीं उसके बाद शाहरुम ने कहा कि अच्छा मेरा हाथ चूम ताकि मैं तुमको और तुम्हारे साथियों को रिहा कर दूँ मर्द मोमिन ने जवाब दिया कि हाथ का बोसा देना सिर्फ़ बाप सुल्तान आदल और उस्ताद के लिए जायज़ है दूसरों के लिए नहीं फिर शाहरुम ने कहा कि अच्छा मेरी पेशानी को बोसा दो तो उस पर मर्द मोमिन ने जवाब दिया कि हाँ ये एक शर्त के साथ मुमकिन है बादशाह ने कहा जिस तरह तुमको मंजूर हो बस मर्द मोमिन ने अपनी आस्तीन उसकी पेशानी पर रखी और उसको चूम लिया इस नीयत से कि मैं अपनी आस्तीन को बोसा दे रहा हूँ इसके बाद बादशाह ने कहा उस मर्द मोमिन को माँ उसके साथियों के कुछ माल जर देकर रिहा कर दिया हज़रत अली हजरत हज़रतमर रजी अल्ला त ख़त लिखा कि अगर ये शख्स हमारे शहर में हमारे दीन पर होता तो हम इसकी परसिश करते चुनाचे जब वो शख्स मर्द मोमिन हज़रतमर रजील्ला की खिदमत में हाज़िर हुआ तो आप रजी अल्लाह तह ने हुक्म दिया कि माल सब का सब अपने ही लिए मखसूस न कर लो बल्कि उसमें से रसूल सल वसम के शहर के लोगों को भी शामिल कर लो ये सुनकर मरद मोमिन ने उसकी तामील की और जो अतिया या नजराना उसको मिला उसमें सब लोगों को शरीक कर लिया सच है जो शख्स ईमान और अखलाक के साथ अल्लाह पर भरोसा करता है अल्लाह ताला हर हाल में उसकी मदद फरमाता है चुनाचे हमें भी चाहिए कि ज़िंदगी के हर मोड़ पर सिर्फ़ अल्लाह और अल्लाह ही नज़र रखें अल्लाह ताली हम सब को अमल करने की तोफ़ी कता फ़रमाए आमीन या रबालमीन